बजाज पल्सर 125 है और इसके इंजन में अचानक एक अजीब सा साउंड आ गया। ये देखिए, ये टेंशनर है, ये टाइमिंग चेन को टाइट रखने में मदद करता है। टाइमिंग चेन जैसे लूज होता जाएगा तो ये ऑटोमेटिक टाइट कर देगा, टाइट करता जाएगा। और अगर ये ख़राब हो गया, इसका स्प्रिंग टूट गया, तो फिर टाइमिंग चेन को टाइट नहीं रख पाएगा। तो देखते हैं कहीं इसका स्प्रिंग तो नहीं टूट गया, टेंशनर तो नहीं ख़राब हो गया। 8 नंबर पाना या फिर 10 नंबर पाना के द्वारा आप इसे खोल सकते हैं। तो ये देखिए, अभी मैंने इसको लूज़ किया है तो ये काम नहीं कर रहा है। देखते हैं पूरा खोल के। तो ये देखिए, मैंने टेंशनर खोल दिया है। टेंशनर बिल्कुल ठीक ठाक है। ये इसका जो एडजस्टर है पूरा बाहर निकला हुआ है और जैसे मैं इसको अंदर डालता हूँ तो ये पूरा चला जाता है, यानी कि टाइमिंग चेन ख़राब है, इसका टेंशनर सही है। टाइमिंग चेन बदलना होगा इस बाइक का।